अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नादिया असलम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल बर्ड्स ट्रेनर। हाँ जी, तो आ चुका है नया मिट्ठू हमारे घर में और आप इसकी हालत देख रहे हैं। मोल्ड पर है, इसके फीदर्स देखिए बिल्कुल भी शाइनी नहीं है और सर पे से भी अच्छे खासे इसके बाल जो हैं वो उड़े हुए हैं। आइज़ जो हैं वो इसकी अंदर को दबी दबी सी हैं और ये ऐसा फील होता है कि ये बिल्कुल भी इसके अंदर न्यूट्रिशन नहीं है। ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा मुझे वीक लग रहा है। हालांकि इतना बड़ा ये मिट्ठू है, इसको इस टाइम पर काफ़ी हेल्दी होना चाहिए। इसके पाँव देखिए, पाँव भी इसके बिल्कुल पतले पतले से हैं और छोटे लग रहे हैं देखने में। नेल्स इसके अभी बड़े हैं। ये आया है मेरे पास ट्रेनिंग के लिए, तो हम इसकी करेंगे इंशाल्लाह ताला ट्रेनिंग और हम इसको बहुत अच्छे से रखेंगे, अच्छा फूड खाने के लिए देंगे इंशाल्लाह ताला। ये हमारे पास रहते रहते बहुत अच्छा हो जाएगा। बहुत अच्छे तरीके से हम इसको रखेंगे, कोशिश करेंगे। रियो रेम्बो जॉन जो हैं वो फ़िलहाल हमारे पास से अभी कहीं और चले गए हैं, तो अभी हमने करनी है केयर इस मिट्ठू की। और इसके लिए आप लोग मुझे कमेंट कीजिए, मुझे नाम बताइए कि हम अपने मिट्ठू का क्या नाम रखें। आप देख सकते हैं कि ये इसकी टेल है, पतली सी बिल्कुल इसकी टेल है। अभी केज जो है वो गंदा हो रहा है, केज भी साफ़ करते हैं और अभी इसको मिट्ठू को हम नहलाएंगे और फिर नहलाने के बाद आपसे मिलवाती हूँ कि अब ये थोड़ा बहुत जब इसके फिदर थोड़े खुश्क हो जाएंगे तब भी दिखाऊंगी। ये देखिए, आप इसके सर पे देख रहे हैं, इसके काफ़ी सारे बाल जो हैं वो सर के ऊपर से भी गिरे हुए हैं, गर्दन के पास से भी गिरे हैं और ये काफ़ी मैला मैला सा लग रहा है। जिनसे हमने लिया है शायद वो इसकी बहुत अच्छे तरीके से टेक केयर नहीं कर सके। आपने देखा था रियो रेम्बो जॉन को हमने माशाल्लाह कितने अच्छे तरीके से रखा हुआ था और उनको माशाल्लाह से वो कितने ज़्यादा फ्रेश आपको नज़र आते थे। अभी आप इस मिट्ठू को देख लीजिए, माशाल्लाह ये एज में तो बड़ा है लेकिन इसके फीदर्स देखिए ज़रा भी शाइनी नहीं है, खुरखुरे से फीदर हैं इसके और फेस के आसपास, आँखों के आसपास से जो इसके फीदर्स हैं वो बिल्कुल ही मुझे अच्छे नहीं लग रहे। देखें कितने ज़्यादा इसकी हालत ख़राब है, लेकिन इंशाल्लाह ताला मैं आपको इसको, अभी ये टेम भी नहीं है, हाथ पे भी नहीं आ रहा, लेकिन मैं फुल कोशिश करूँगी कि मैं इस तोते को टेम करने की भी कोशिश करूँ। आपके लिए एक ऐसा मिट्ठू लेकर आई हूँ कि जो ज़रा बड़ा है। और कल मैंने जब इसको, जैसे ही हम इसको लेकर घर आए थे तो मैंने इससे प्यार से बात की और थोड़ा बहुत एक दो वर्ड ये बोलता है और इसको मैंने जैसे ही हाथ पे लेने के लिए हाथ आगे किया तो इसने मुझे बहुत बड़ी बाइट की, मेरे हाथ से खून निकल आया। लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे कि हम मिट्ठू को अच्छे तरीके से रखें, इसको अच्छी खुराक खिलाएं। इसको अच्छी खुराक की ज़रूरत है, विटामिन्स की ज़रूरत है, इसको कैल्शियम की ज़रूरत है और इसको प्यार से मोहब्बत से रखने की ज़रूरत है। तो फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये मिट्ठू जो है वो कैसे तब्दील हुआ, कैसे बेहतर हुआ। आपको पता चलेगा कि बर्ड कीपिंग जो है वो एक आर्ट है और इस आर्ट के ज़रिए हम अपने बर्ड्स को, अपने पेट को अच्छे तरीके से संभालना सीखते हैं। तो आज की वीडियो यहीं तक। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को कर दें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। आजकल बहुत कम ही जो है व्यूज़ आ रहे हैं, बहुत कम लाइक शेयर्स आ रहे हैं, तो आपका एक लाइक और शेयर जो है वो उससे काफ़ी ज़्यादा उम्मीद मिल जाती है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मिट्ठू को नहलाते हैं और देखते हैं कि इसकी फिदर से जो ये कचरा है सारा उतर जाए, डस्ट उतर जाए, तो फिर मिट्ठू जो है वो कैसा महसूस होगा देखने में। अल्लाह हाफिज़।